तो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। और आज एक प्रॉब्लम को दिखाने के लिए मैंने एक वीडियो बनाया है। और आप देख सकते हैं एक आवाज़ सी आ रही है, खटखट खटखट की आवाज़ आ रही है इस कॉर्नर से। ये आवाज़ क्यों आ रही है? बीच में भी पहले भी आई थी आवाज़। और आप देखते हैं जैसे ही स्टार्ट होती है गाड़ी वैसे एक आवाज़ आती है, खटखट खटखट। शुरू में तो मुझे लगा शायद कोई जीव जंतु फंस गया अंदर, या कुछ बाहर से कोई बर्ड है वो कुछ नॉक कर रही है, लेकिन ये कुछ मैकेनिकल सी आवाज़ है। और आपको अपनी गाड़ी के बारे में बताऊं, ये 2022 का मॉडल है, महिंद्रा बोलेरो नियो। और ये आवाज़ अभी कुछ मेरे ख्याल से कुछ 2-3 महीने पहले भी आई थी, फिर अचानक अपने आप गायब हो गई और ये आवाज़ दोबारा आ रही है। गाड़ी की वारंटी में कवर होता है नहीं होता है मुझे नहीं मालूम, क्योंकि 5 साल की मैंने एक्सटेंडेड वारंटी ले रखी है इस गाड़ी की। और फिर मैंने काफ़ी इस पर सोचा और मैंने इमीडिएटली महिंद्रा के सर्विस जनरल मैनेजर को भी फ़ोन किया। ही इज़ वेरी कोऑपरेटिव। उन्होंने बताया शायद ये कुछ डक्टिंग की इशू है, और जब डक्टिंग का इशू, उसमें कुछ सोलनॉइड वाल्व होते हैं जिससे आपका जो एयर फ्लो है वो चेंज होता है। तो उसके बाद मैंने यहाँ से ट्राई किया। आप देख सकते हैं ये हमारे एयर फ्लो को कंट्रोल करता है, और ये एसी का है, इकोनॉमिक एसी, और ये मेन एसी है। तो ये जो एयर फ्लो को कंट्रोल करता है कि हमें एयर बाहर से लेनी है, बाहर से एयर फ्लो को लेना है, या फ्रेश एयर लेनी है, या फिर अंदर की एयर को ही रिसर्कुलेट करना है। तो इसका ये फंक्शन होता है। तो इस नॉब को जब मैं इस बटन को मैं बंद करता हूँ, ये देखिए आवाज़ चली गई। तो इसका मतलब इशू जो है वो है दैट इज़ रिलेटेड टू सम सोलनॉइड वॉल्व, या कोई वॉल्व है जो इस डक्टिंग को कंट्रोल करता है, इस डक्टिंग में एयर फ्लो को कंट्रोल करता है, और वो उसे इस बटन को दबाने पे एयर फ्लो को सर्कुलेशन में कर देता है। ये देखिए फिर से आवाज़ शुरू हो गई। तो आप भी बताइएगा, अपने कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि किसी और की गाड़ी में भी इशू आ रहा है क्या, और क्या ये वारंटी में कवर होता है, कि ये इम्पोर्टेंट है। आई थिंक गाड़ी तो अभी इतनी पुरानी नहीं है, 3 साल ही हुए हैं, एग्जैक्टली 3 साल कुछ 1-2 महीने हुए हैं। आई थिंक 2 जुलाई को मैंने ली थी ये गाड़ी, 2022 में डिलीवरी ली थी मैंने 2 जुलाई को। तो 3 साल ही हुए हैं ऑलमोस्ट। आज अगस्त का एंड वीक है, तो करीब 3 साल 1 महीने हुआ है। तो उस पर इस तरह की आवाज़ आना, थोड़ा सा महिंद्रा के कंपोनेंट्स की क्वालिटी पे भी एक सवाल है। लेकिन गाइस, उससे पहले आप लोग एक बार ज़रा मुझे बताइए कि किसी और के साथ भी ये इशू आ रहा है। अगर नहीं आ रहा है तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आ रहा है तो उन्होंने कैसे रिजॉल्व किया इसे, और क्या ये वारंटी में कवर्ड है। फिर मिलेंगे एक बार आपसे एक नया वीडियो लेके। तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।